को क्या क्या मिलता है। हर इंसान की शायद ख्वाहिश होती है इंसान के दरबार में रहे। मेरे घर के आगे साईनाथ का मंदिर बन रहा है, ये किस्मत की बात है। जो मंगलम माई आते जाते दर्शन करते हैं। बोल साचे दरबार की ओ मेरे घर के, ओ मेरे घर के, ओ मेरे घर के आगे साईनाथ तेरा मंदिर, मेरे घर के आगे साईनाथ तेरा मंदिर। मेरे घर के आगे साईनाथ जो है होती है कि बाबा के दरबार में रहे, बाबा के साथ रहे। हम खुश नसीबों में से आज के दिन है। हमको अगर एक दिन भी मिला, एक घंटा भी मिला बाबा के साथ रहने को, तो हम कहेंगे नजदीक रहेंगे बाबा, एक
है।